भाई ये क्या कर दिया? ये क्या कर दिया? क्या हुआ? ये हाथ यार छींक आ गई थी, सूरज की रोशनी तो पड़ी उधर ना। करके साफ कर लेना, अपने से यार साफ कर गलती ले। से हो गया, मैंने ना जान तो ये गलती अपने पे कर लेना। मैंने जान सारे बुझ नए थोड़ी कपड़े किया आपको खराब यार। कर दिए यार। नए कपड़े, ये तो लंडा के कपड़े, नए कपड़े अबे कहाँ से आ तू गए? लंडा क्या तो लेके दे देना मेरे को, अगर लंडा के तू क्या कैसी बातें कर रहे है? लंडा वंडा की सॉरी है? भाईजान, सॉरी सॉरी बोल सकता हूँ, माजरत कर सकता हूँ, क्या कर सकता तो हूँ? ऐसे ही बोलना, तू हाथ साफ कर रहा है ये बिला वजह की। अभी तो किए, अब मैंने किए, अभी मैंने किए। तो ठीक है, अपना काम कर ले, चल निकल। क्या हो गया? क्या हुआ? हाथ क्यों साफ कर रहे हो? हाथ लगा आपको? हाँ, यार मैं तो सो रहा था, मैंने ऐसे लेट रहा था, शायद गलती से लग गया होगा। पागल हो क्या? ये गलती से लग गया यार। यार हाथ साफ कर रहे हो आप? मैंने हाथ साफ नहीं किया, गलती से आपको लग गया भाई। हाथ साफ करो, आप क्या डस्टबिन हो? यार तो हाथ क्यों साफ कर रहे हो? देख रहे नहीं हो बंदा बैठा हुआ? सही है भैया, सही है, ओके। मैं यहीं पे बैठता ही नहीं, अगर बैठूंगा आपको मसला हो जाएगा। तो भाई क्या हो गया? तमीज़ वमीज़ नहीं है, पूरे कपड़े ख़राब कर दिए। क्या हुआ यार? पूरे कपड़े ख़राब कर दिए तुमने। यार माजरत यार, मैं तो देख शायद के नहीं चल सकते? यार मैंने, मेरे साइड में मेरा दोस्त चल रहा था, वो किधर गया? कौन सा दोस्त? यहाँ पे तुम्हें चल रहा था? यार था मेरे साथ, कोई मैं भी नहीं था। छींक मारी, वो गायब हो गया, आप आगे पूरे सामने। कपड़े ख़राब कर दिए। यार यहाँ पे तो मैंने टच भी नहीं किया। यही पूरी शर्ट थी। यार माजरत भाई, गलती से हो गई, कसम से धूप सामने आ गई, छींक निकल गई, बंदे हो और यार, बंदा तुम सामने भी। नहीं था मेरे पे। क्या कर रहे हो? क्या हुआ? क्या कर रहे हो? तमीज़ नहीं है क्या? यार क्या हुआ क्या लेकिन आपको? ये कैसे आप कर रहे हो? यार छींक आ गई, हाथ लग गया गलती से यार। तो हाथ तो नहीं लगा ऐसे कर रहा था मैं, लग गया आपसे हाथ गलती से। ऐसे कर रहा था, देख के सॉरी चलो। भाई, सॉरी, आप समझा भाई को यार, सॉरी। चल छोड़ सॉरी यार। क्या हुआ भाई? भाईजान पागल वागल यार। हो गए हो क्या? क्या हुआ भाई? फिर तो है। नजला हो गया यार। तो क्या क्यों? हाथ साफ करोगे पे किसी हाथ भी साफ कपड़े में? करोगे आप? आप पे कब हाथ साफ किया? इस पे हाथ साफ नहीं करा आपने? कब? ये आपने हाथ साफ मेरे पे नहीं किए? यार मैं तो छींक मारी तो ऐसे कर लिया तुम मैंने। इतना शरीफ मत बनो, इंसान के बच्चे बनो, समझे? यहाँ हाथ साफ कर लिया एक तुमने। गंदा हो गया पीछे, गड्डी हो गई, साफ कर देता अरे छोड़ो, तुम हटाओ यार इसको, यार यहाँ से हटो दूर। यार गलती से भाईजान मैंने गलती कर से लिया। क्या हो गया? जानबूझ के कौन करता है ऐसे? जानबूझ के कौन करता है, आप बता दो यार। अरे भाई जा, जानबूझ के भाई कर जा, रहे हो अपना तुमने। काम कर। अरे छोड़, अरे यार आप लोग तो बदमाश बने हुए हैं यहाँ पे यार। काम कर, पता नहीं। ऐसा थोड़ी होता है बहन। अरे तुम एक तो छींक कर भाईजान ऊपर से बदमाशी कर रहे माजरत, हो। सॉरी सॉरी, आपसे आ जा माजरत। यार, छोड़।